तो यार दरवाजा बंद कर लिया सब जगह अच्छे से, खिड़की। अरे एलेक्स, ठीक है ना भाई? अरे भाई क्या कर रहे हो ये एलेक्स के साथ? अरे मालिक आप? अबे मालिक तू एक डॉग को क्या कर रहा है? बहुत परेशान कर रहा था, मैंने बेच दिया इसे। कितने में बेचा तूने? 50,000 में। अबे तूने पागल है क्या? 80 लाख का कुत्ता है। अबे कहाँ भाग रहे? अरे भैया, बोलो भाई। अरे भैया ये 80 लाख का कुत्ता है, आपने 50,000 में खरीदा है क्या? भाई मैंने ले लिया है 50 लाख। अबे भाई ये मेरा कुत्ता है, इधर दे यार। भाई ओए पैसे कहाँ लेके जा रहा है? दिए पैसे उसे। अबे तू, ओए डॉग कहाँ लेके भाग रहे लड़के? ओए अबे यार एलेक्स लेके भाग गया यार, शिट भाई।